हाय एवरीवन, क्या आप यूएई, बहरीन, कतार, ओमान और सऊदी अरेबिया में ट्रक ड्राइवर्स का काम कर रहे हैं और यूरोप मूव होना चाह रहे हैं? मैं रंजन एवी माइग्रेशन से आपके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ। अभी हमारे पास स्लोवाकिया, बुल्गारिया, पोलैंड, माल्टा और नॉर्वे में ट्रक ड्राइवर्स का वैकेंसी अवेलेबल है। और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, और दुबई में है तो आप हमारा ऑफिस विजिट भी कर सकते हैं। धन्यवाद।